तो फ्रेंड्स आज देख सकते हैं कि हमारे पास एक पूमा का शूज़ है और इसमें देखते हैं किस कलर का है और कैसा है। और ये प्रोडक्ट हमारे अमेज़ॉन का प्रोडक्ट है। यहाँ पर देख सकते हैं कि अमेज़ॉन का प्रोडक्ट है और प्रोडक्ट खोलकर देखते हैं कि कैसा है और क्या है। ये देखिए हमारे पूरा पैकेज के पैकिंग के साथ दिया है और अच्छा से। और हम इसको देखते हैं और इसको देखिए क्या प्रोडक्ट है। ब्लैक में है, ये देखिए ब्लैक में प्रोडक्ट है। ब्लैक पूमा का बात ही अलग होता है। पूमा को जो क्वालिटी देता है, जो कंफर्टेबल देता है, वो आपको कोई भी कंपनी नहीं दे सकता है। और पूमा का बहुत खासियत होता है कि ये बहुत कंफर्टेबल है, बहुत कंफर्टेबल होता है, बहुत और सॉलिड होता है, बहुत सुंदर दिखता है। और इसका सॉफ्ट फ्रेम दिया है, इसका स्टाइलिश भी दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं कि वो इलास्टिक दिया है रबड़ जैसा। ये आपको ढीला ढकड़ नहीं होगा, ताने बनाए रखेगा और बहुत सुंदर और बहुत अच्छा है। ये देखिए इसमें एक और खासियत है कि इसमें ये देखिए इसका टैग बहुत सुंदर दिखता है। टैग बहुत सुंदर आता है और देख सकते हैं कि बहुत अच्छा रहता है टैग। इसका टैग हमको बचपन से ही अच्छा लगता है, बहुत सुंदर टैग है इसका। देख सकते हैं कि पूमा हमारे ब्रांड। और इसका लेज भी देख सकते हैं कि लेज बहुत सॉलिड है। और ये हमारे चैनल के माध्यम से मंगा भी सकते हैं आप। हमें ईमेल करेंगे तो हम मंगा देंगे। और हम लोग प्रोडक्ट भी मंगाते हैं लोग ऑनलाइन, आप मंगा सकते हैं। बोलेंगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें हमारी वीडियो को, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ और दिखाएँ हमारे चैनल को कि चैनल इंक्रीज। लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएँ।